अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वहाज और आप देख रहे हैं लाइव स्टॉक एक्सपो। दोस्तों, इस वक्त मैं आफरीदी कैटल पर हूँ और इस वीडियो में मैं इनके जो टॉप के बुल्स हैं वो आपको दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को काइंडली एंड तक देखिए। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जानवर हैं इनके। ये आफरीदी कैटल के बुल्स की कैटवॉक दिखा रहा हूँ आपको। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बुल है। माशाल्लाह माशाल्लाह नुकरे में है, बहुत खूबसूरत, बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये आपको आफरीदी के मैं टॉप के बुल्स दिखा रहा हूँ इस वक्त। माशाल्लाह इस वक्त लाइनअप में मैं आपको दिखाता हूँ। एक से बढ़ के एक है सारे बुल्स। ये वन ऑफ टॉप बुल्स हैं आफरीदी कैटल वालों के। माशाल्लाह इसकी बिल्ड चेक करें। माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन। ये आफरीदी के टॉप बुल्स जो हैं, इनके कलेक्शन जो है ये माशाल्लाह जो बेहतरीन कलेक्शन है इनका, उसमें से मैंने ये इनके जो टॉप बुल्स हैं, इनके जो हैवीएस्ट टॉप बुल्स हैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। माशाल्लाह ये नुकरे का साइज़ देखें। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत टॉप क्लास नुकरा है। माशाल्लाह वन ऑफ हैवीएस्ट बुल्स हैं ये आफरीदी कैटल फार्म 2019 के। माशाल्लाह इस साल बेहतरीन कलेक्शन लेके आए आफरीदी कैटल वाले। माशाल्लाह सुहान इसकी सलामी चेक करें। माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन। इसकी एक एक करके वॉक करा दो, एक एक करके ले आओ एक करके। ये इनकी कैट वॉक दिखा रहा हूँ आपको आफरीदी कैटल वालों के। माशाल्लाह हैवीएस्ट टॉप क्लास बुल्स हैं ये। ले आओ घुमा लो। माशाल्लाह ये आपको हैवीएस्ट बुल्स दिखा रहा हूँ आफरीदी कैटल वालों के। माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। माशाल्लाह बेहतरीन बेहतरीन। ये वन ऑफ हैवीएस्ट बुल्स हैं आफरीदी कैटल वालों के। नुकरा चेक करें। माशाल्लाह बहुत ही हसीन खूबसूरत नुकरा है। माशाल्लाह
ये भी माशाल्लाह हैवीएस्ट बुल में से है, अफरीदी कैटल वालों के टॉप हैवीएस्ट जो बुल्स हैं उन कलेक्शन में से है। ये भी माशाल्लाह बहुत हैवी बछड़ा है ये, माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक और शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर हाज़िर होता हूँ, तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।